हेलो रोहित भाई। हाँ बोल भाई। भाई आज स्कूल में प्रिया तेरे बारे में फिर से पूछ रही क्या थी। पूछ रही थी? मुझे लगता है तुझसे प्यार करने लगी मेरा है। नंबर दे दे उसको। कल स्कूल आएगा ना? हाँ आऊंगा। हाँ तो वहीं पर बात कर लेना। ठीक है। अच्छा भाई, और जो तुझे 500 हेलो रुपए। हेलो हेलो हेलो। हेलो। और भाई खाना ना खाया? हाँ खाया। खाने में क्या क्या खाया? मुर्गा, मुर्गा के साथ बियर भी। अच्छा, जिंदगी का पूरा फुल मजे ले रहा है भाई। और क्या। अच्छा भाई, वो जो 500 रुपए उधार। हेलो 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 हेलो। हेलो। और भाई तबीयत सब सही है? हाँ ठीक है। आवाज नहीं जा रही है क्या भाई? अब आने लगी। अच्छा भाई, वो जो 500 रुपए उधार दिए थे वो दे दे। आवाज नहीं आ रहा भाई, कल फोन करता हूँ।